کشیر من محکمہ ایگریکلچر چو کوششو سیت زراعت تا ات سیت وابستہ دویمن شعبن من کتہ کور ترقی سپزمت آز کل سین زمیندار مختلف قسمن ہند سبزی وپداون سیت سیت دیم فصل کاشت کرنس من کامیاب سپدان حالی او سون دوردرشن کیمرا ٹیم جموں کشمیر کسان ایڈوائزری بورڈ کن زمیندارن ہمراہ خروان علاقس مز گوت یہ اس امچ مثال تم وز درڈ گئی یل ڈائریکٹر ایگریکلچر جناب چودھری محمد اقبال صبن خروانس مز مختلف علاقن ہند دور کرت سرعی سرگرمین سام ہز ابتداس مز گئی چودھری محمد اقبال فقیر گجری گامس مز یہ تمو زمیندارن من تقریباً ترہ ساس لیونڈر پوش کل تقسیم کر چونکہ یہ علاقہ اخ پہاڑی علاقہ تو اتک آب و ہوا ایرومیٹک اینڈ میڈیسنل پلانٹس وپداؤن باپت موزوں لبنے ات موقع پہ لگ تمو پنہ اتھ کی لیونڈر پوش کل تو کورک زمیندارن تلقین زم گھن خالی زمینس پہ ان کلین ہز کاشت کریں تاکہ تہذ اقتصادی حالت گھ بہتر فقیر گجری منزی کور جناب چودھری محمد اقبالن ہائی ٹیک پالی ہاؤس معائنہ اس اکس زمیندارس سبسڈی پہ دن آمت فی الوقت امہ ات پنز روہن تو گنڈ لگ مت ات موقع پہ ڈائریکٹرس ہمراہ چیف ایگریکلچر آفیسر منوہر لال شرما تو دویم کی افسران تہ موجود تمو دیت افسرن پہ زور زم گھن زمیندارن سی جڑت روزن تو تہندین مشکلات ہند ازالہ وقت سی پہ کریں زرعی سرگرمین ہند سام ہین باپت گئی چودھری محمد اقبال صاحب تھید علاقس مز ات محکمہ ایگریکلچرن زمیندارن مز ایس آر ویرائٹی ہند تل گوگل بیول دیتمت اس تمو تقریباً پانچن ہیکٹر زمینی رقبس پہ کاشت کورمت ات موقع پہ کر چودھری محمد اقبال صبن کیسن زمیندارن ست کت زمیندار کور محکمہ شکریہ تو ونوکو کوششو ست علاقس مز زرعی شعبس مز پیش رفت سپدان زمیندارن ست کت کران بو چودھری محمد اقبال صبن اطمینان اظہار تو دتک زمیندارن یقین سے محکمہ ایگریکلچر تم ست شان بشان کھڑا کہ یہ سرسوں جو آپ یہاں گرو کر رہے ہو کتنے سالوں سے کر رہے ہیں؟ پچھلے دو سال سے تو اس سرسوں سے کچھ فائدہ آ رہا ہے؟ پہلے تھا وہ ریورے بھی تھی وہ کچھ نہیں نکلتا تھا جب سے یہ آیا نا بہت فائدہ ہوا اس لیے کیونکہ جب ہم نے ایس آر فور لگایا تھا ہم جہن میں لگا دیتے ایس آر فور سے ہم کو اگر پانچ کوئنٹل پہنچ گیا وہ اس لیے یہ بھی لگایا تھا مگر اس سال اس کو تھوڑا ہو گیا ڈرائی رہ گیا اس کو گھاس آ گیا اس سال تھوڑے کام ہی مگر بہت فائدہ آ گیا اسے چاولوں کے بعد جو آپ کی زمینیں خالی رہتی تھی جو ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر نے دو سال سے یہ مہم سٹارٹ کی کہ سرسوں لگاؤ تو یہ جو کشمیر کے اندر آپ بدلاؤ دیکھ رہے ہو اس سے آپ کیا سمجھتے ہو کسانوں کو فائدہ ہے کیوں نہیں ہوگا بہت فائدہ ہوگا باہر سے دیکھو تیل آ رہا ہے جب گھر سے ہی اپلائی لے گا دوسرا کو دے گیا تو بہت فائدہ ہی اور کیا ہوگا دیکھو سرسوں اگانے کے فائدے میں آپ کو بتا رہا ہوں نمبر ایک کشمیر کے اندر ہم لوگوں کی جو ڈائٹنگ ہیبٹ ہے اس میں تیل کا بہت استعمال ہوتا ہے اور وہ سارے کا سارا تیل جو تھا وہ باہر سے آتا تھا ہم نے 2021 میں جب یہ پروگرام سٹارٹ کیا تو اس وقت صرف کشمیر کے اندر تقریباً 39,000 ہیکٹر تھا لگتا تھا آج آپ دیکھ رہے ہو کہ وادی کشمیر کے اندر پورا تقریباً 1.5 لاکھ ہیکٹر ایریا جو ہے اس میں تمام کی تمام جو سرسوں لگی ہوئی ہے سرسوں سے کیا فائدہ ہے کہ ایک ہم لوگوں کو یہ سرسوں کا بیج ملتا ہے اس کے بعد ایک تو ہم رکھتے ہیں اس کو کہ اگلے سال اس سیڈ کو لگانے کے لیے دوسرا اس میں ہم تیل نکالتے ہیں اپنی ضرورت کو پورا کریں گے جو ہم سے بچ جائے گی جو لوگ خریدنے والے آئیں گے ان کو دیں گے ایک وہ ہو گیا ایک جس وقت سرسوں کا ہم تیل نکالتے ہیں تو اس کے اندر سے جو آئل کیک نکلتا ہے وہ جو دودھ دینے والے گائے ہے جب اگر آپ اس کو کھلاؤ گے تو دودھ کی پیداوار اس سے بڑھتی ہے اور دودھ جو ہے وہ گھنا ہوتا ہے ٹھیک ہے اگر اسی کے اندر آپ جیسے مان لو کہ یہ جو ایریا جہاں پہ یہ سیڈ ویل لگا ہے یہ 5 ہیکٹر کا ہے اگر اس کے بیچ میں 10 پیٹیاں شہد کی ہوں گی یہ جو سرسوں ہے نا اس کی پیداوار 40% زیادہ پیداوار اس کی بڑھے گی
एक इसकी पैदावार बढ़ी, शहद की एक क्रॉप मिलेगी और वो जो हानि बीज है ना उनको उनको ज्यादा बनेगी। वो मान लो आपने 10 पेटियां रखी, यहाँ से आप 50 पेटियां बना सकते हो। उसके बाद इसके अंदर एक बी पोलन होता है, वो लेते हैं। इन चीजों के बहुत सारे मेडिसिनल फायदे हैं। अगर सारे किसान जो हैं वो सर्दियों के बीच में रति भर जगह खाली न छोड़ें तो क्या होगा कि जहां हम साल में एक फसल लगाते थे वहां साल में दो फसलें आ गई, और जब दो फसलें आएंगी तो एक ही जगह से हमको दो बार फसल मिला तो उसमें पैसे ज़्यादा आएंगे। जब पैसे ज़्यादा आएंगे तो इसके साथ जो चीज़ें आएंगी वो बेच के आदमी अपनी जरूरत भी पूरा करता है, परिवार को चलाता है, बच्चों को स्कूल तालीम अच्छी तालीम हासिल दिलाता है। इसलिए तमाम किसान भाइयों से यही गुजारिश रहेगी कि ये जो डिपार्टमेंट जो भी फैसिलिटी आप लोगों के लिए क्रिएट करता है इसका भरपूर फ़ायदा लिया करें। और आपको तो मुबारकबाद है कि आप गर्मियों के दौरान में मुश्त बूजी पे आपने शिफ्ट किया। मेरे ख्याल से इस इलाका के बीच में मुश्त बूजी के आप एक ही फार्मर हो, ठीक है? और जिस वक्त आपने मुश्त बूजी वहाँ पे दिखाई तो दिल खुश हुआ, और हम आपको अब अच्छी क्वालिटी का मुश्त बूजी सीड जो है जो हमने बनाया है प्रोक्योर किया है वहाँ भी देंगे और लोगों को भी आपके साथ जोड़ेंगे। अगर हमारी गुजारिश ये है हुक्म, जैसे ये एरिया है ना हमको आबाद, हाँ ऐसा ही वो एरिया हमको वो जितना ये सर 2000 कनाल है हमारा ये लैंड। आप अगर 2000 के बजाय 4000 कनाल में लगाओगे सब में लगवा दूंगा, मगर उसमें पानी नहीं है हमको पानी के लिए। जब पहले दफा आप सर आए हारमन में उस टाइम हमने आपको बताया हमको बोरवेल चाहिए। सुन लीजिए सुन लीजिए, हम इस साल कम्युनिटी बोरवेल खोल रहे हैं के 100 कनाल के लिए एक बोरवेल, वो हमने दूसरे जो डिपार्टमेंट है उनको टेंडरिंग के लिए हम दे रहे हैं। अपने जो एग्रीकल्चर ऑफिसर यहाँ के हैं ये इनके पास एप्लीकेशन दे दो, चीफ साहब यहाँ हैं, स्टाफ यहाँ पे है, वो सारे के सारे कागजात अपने मुकम्मल करो, आपको बोरवेल देंगे जिससे सब लोगों को फायदा हो। हमारी देखो कोशिश क्या है कि जिस जगह पे अभी खेती बाड़ी होती है और वहाँ पे परमानेंट कूल का सिस्टम नहीं है, वहाँ पे हम वो बोरवेल खोद के उन जमीनों को सैराब करवाएंगे ताकि पानी जो है सारे खेतों को पानी मिले। देखो खेती बाड़ी के लिए जमीन का होना है, उसके बाद अच्छे बीज और खाद का होना जरूरी है, उसके बाद पानी जो है उसका अहम रोल है। जब पानी होगा तो आप अपनी फसल का टाइम को एडजस्ट कर सकते हैं, वहाँ सब कुछ बन सकता है। जहाँ पानी है तो वहाँ सब कुछ बन सकता है। जब से आप आए क्योंकि बीज हमको पहले मिलता है, इंशाल्लाह मिलेगा। ये जो एरिया देखते हैं ना आप ये जी, इसको पहले लगाते हैं हम यही, ये आपकी बदौलत से, इंशाल्लाह की बदौलत नहीं, हमने लगाया है, हमने लगाया मलनार में आपकी बदौलत बीज लगाया, वो घास का 10 कनाल का, ठीक है ना, वो आपके डिपार्टमेंट से इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हमारी कोशिश ये है कि जितने भी किसान भाई हैं उन तमाम किसान भाइयों के साथ मिल के काम करें। चौधरी मोहम्मद इकबालन वोन से महकमे ज़िरात चो कोशिश सो जमींदार तरक्की हिज वत पर गामजन ये सपूत तेल मुमकिन ये महकमन जमींदारन ताम मयारी किस्मिक सब्जी बियल तो जदीद टेक्नोलॉजी वातनो। डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कश्मीर ने इस चीज़ को देखते हुए कि वादी कश्मीर के अंदर जहां खरीफ के दौरान 2,75,000 हेक्टर के ऊपर काश्तकारी होती है उसमें से तकरीबन 65 से 70% एरिया जो था वो सर्दियों के दौरान में ज़मीन खाली रहती थी, इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कि हमारे किसान जो हैं साल में इन ज़मीनों में से दो फसलें लें, तो जो प्रोग्राम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक प्रोग्राम लॉन्च हुआ था उस वक्त आयल सीड मिशन, हमने भी उसका हिस्सा बनने की कोशिश की और हम लोगों ने एक मुहिम स्टार्ट की 2021-22 के अंदर कि इस एरिया को खाली ना छोड़ें। और हमने किसानों के बीच में तकरीबन 13,000 क्विंटल जो सीड था वो फ्री ऑफ कास्ट यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किया। जब वो सीड डिस्ट्रीब्यूट किया तो उस वक्त जो हमारे पास इनिशियल एरिया था सरसों के दौरान में पूरी वादी कश्मीर के 10 के 10 डिस्ट्रिक्टों में तकरीबन 39,000 हेक्टर आदाद व शुमार के मुताबिक था, तो हमने कोशिश की कि पहले साल के बीच में हमने उस 39,000 हेक्टर को बढ़ा के 1,00,000 हेक्टर जो था उसको हमने इस सरसों की काश्तकारी के अंडर लाया। जब हमने देखा कि वो वादी कश्मीर के अंदर एंडिंग फरवरी के बाद जब सरसों के फूल दिखना स्टार्ट हुए तो फिर मार्च के बीच और अप्रैल के बीच में आप देखते हैं कि पिछले 2 साल से यहाँ पे ये जो येलो रिवॉल्यूशन आप देख रहे हैं, इस येलो रिवॉल्यूशन के पीछे हमारा यही मकसद और मुद्दा था कि जिस येलो रिवॉल्यूशन को हमने 39,000 हेक्टर से आज तकरीबन 1,50,000 के लगभग का जो एरिया है जो सर्दियों में जिसके बीच में सरसों की काश्तकारी होती है, और इस वक्त अगर आप अक्रास तक कश्मीर वैली देखें
टनल से यहाँ आते हुए उड़ी लास्ट बॉर्डर तक चले जाएं, यहाँ से टंगडार तक चले जाएं। इस वक्त आपको पूरे के पूरे जो खेत हैं ये सारे के सारे खेत आपको पीले फूलों से, एक पीली चादर जो है, पीली कारपेट जो है, पीली कालीन जो है, ये आपको नजर आएगी। इसका ये फायदा है कि नंबर एक कि कश्मीर में हमारे लोगों की जो डाइटिंग हैबिट है इसके बीच में तेल की बड़ी ज़रूरत पड़ती है और इसके ऊपर हमारी जो 90% डिपेंडेंस थी वो तेल बाहर से आता था। जब से हमने इस सरसों की मुहिम को बड़े पैमाने पर स्टार्ट किया, हमारे किसान जो हैं जो अपने खेतों में सरसों लगाते हैं, एक तो वो अपने तेल की रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं, जो सरसों उनसे बच जाती है उसको वो बेच के तो अपना कारोबार करते हैं, और उस तेल निकालने के बाद कि 35% से 40% जो इसमें रिकवरी होती है, उसके बाद इसमें से जो ऑयल केक निकलता है वो अगर जो गाय को खिलाएं या दूध देने वाले जिन जो भी हमारे मवेशी हैं उनको खिलाएं तो दूध की पैदावार उससे ज़्यादा बढ़ती है और वो जो दूध के अंदर जो फैट्स हैं कंसनट्रेशन है उसकी वो अच्छी कंसनट्रेशन होती है। अगर उस केक्स को ज़मीन के अंदर डाला जाए तो वो सबसे बेहतरीन किस्म का ऑर्गेनिक खाद है। ये फ़ायदा इसके हुआ। उसके बाद इसी के बीच में अगर हम शहद की पेटियां रखें और शहद की पेटियों के अंदर अगर 20 कनाल के बीच में 2 से 3 शहद की पेटियां हैं तो इस सरसों की पैदावार जो है वो 40 से 45% क्रॉस पॉलिनेशन से बढ़ती है। उसके बाद जो हमारे फल फ्रूट्स की जो क्रॉप्स आती हैं जैसे एप्पल हो गया, दूसरी क्रॉप्स होगी, वो क्रॉस पॉलिनेशन से 20 से 25% पैदावार उनकी बढ़ती है। हमें शहद की एक इजाफी क्रॉप भी मिलती है, पॉलिनेशन से हमारी क्रॉप की प्रोडक्टिविटी भी बढ़ती है और जो मल्टीप्लिकेशन हानि बीज की होती है वो भी बड़े पैमाने पर लार्ज स्केल से 1 पेटी से 5 पेटी बनती हैं। यही इन चीज़ों के फायदे हैं और मैं किसान भाइयों का शुक्रगुजार हूँ कि वादी कश्मीर के किसानों को जो हम लोगों ने ये टेक्नोलॉजी दिखाई थी इसको इन्होंने अडाप्ट किया और आज हम वादी कश्मीर के अंदर हमारे तमाम किसानों के खेतों में सरसों देख सकते हैं। सर, ये ऑयल सीड के अलावा आप कौन कौन सी क्रॉप पे ज़्यादा थ्रस्ट दे रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि इसका मतलब जो फील्ड है वो बढ़ जाए? देखिए, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अभी आप हमारे साथ थे, हमने इसी गाँव के दूसरे इलाका के बीच में लेवेंडर की प्लांटेशन जो कि तकरीबन 31,000 प्लांट्स हमने यहाँ के लोगों के बीच में डिस्ट्रीब्यूट किए, हमने एक एरोमेटिक एंड मेडिसिनल प्लांट्स का हमारा एक प्रोजेक्ट है उसके बीच में हम 8 किस्म के मेडिसिनल प्लांट दे रहे हैं ताकि कोशिश की जाए कि हमारे लोग जो हैं ज़मीन खाली ना रहे और उस इंडस्ट्री के बीच में भी आएँ, क्योंकि आप जानते हैं कि वादी कश्मीर की जो क्लाइमेटिक कंडीशन हैं ये इस लिहाज से पुरफिजा हैं कि यहाँ पर एरोमेटिक एंड मेडिसिनल प्लांट्स का बहुत बड़ा स्कोप है। इसके बाद हम लोगों ने जो फ्लोरिकल्चर को बढ़ावा देने के लिए कि हमारे यहाँ पर अच्छी क्लाइमेटिक कंडीशन हैं और यहाँ से ज़्यादा फूलों की पैदावार या लोगों के इंडोर जो लोग अपने शहनों में लगाते हैं उस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए, लोगों की ज़रूरत को पूरा करने के लिए फ्लोरिकल्चर के प्रोजेक्ट के बीच में भी, चाहे वो पॉली हाउसेज बनाना हो, चाहे नर्सरीज की एस्टैब्लिशमेंट करनी हो, उसके बाद सब्जियों को बढ़ावा देने के लिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि वर्टिकल एक्सपेंशन में जाएँ ताकि सर्दियों के बीच में जो वेजिटेबल की कमी होती थी उस कमी को भी पूरा किया जाए और इतनी कसीर तादाद में वादी कश्मीर के अंदर सब्जियाँ हों कि जिस वक्त मुल्क के अंदर मानसून होता है उस मानसून में मुल्क के अंदर सब्जियों की शार्टेज होती है और जब ये सारी की सारी वेजिटेबल बड़े पैमाने पर वादी कश्मीर में उगाई जाती हैं तो इनको हम बैरून रियासत भेजते हैं और बल्कि कोशिश तो हम ये भी कर रहे हैं कि बैरून मुल्क भी भेजा जाए इन चीज़ों को। तो भरपूर कोशिश हमारी रहेगी कि हर लिहाज से वादी कश्मीर के अंदर, चाहे वो ऑयल सीड की क्रॉप हो, चाहे वो फ्लोरिकल्चर की क्रॉप हो, चाहे मेडिसिनल एरोमेटिक प्लांट्स हो, उसके बाद हम कोशिश कर रहे हैं जिस खेत के बीच में मैं खड़ा हूं, आप जानते हैं कि हमारे पास एक चावल है मुश्तबूजी जिसका नाम है, उस मुश्तबूजी चावल का ये हमारे पास ये कुछ फार्मर यहां पे हैं क्योंकि उसको हम लोगों ने GI टैग दिलवाया है और जिसको कि अनंतनाग के सागाम एरिया के बीच में ज़्यादातर मल्टीप्लिकेशन उसकी होती है, हम कोशिश कर रहे हैं कि इसका एरिया एक्सपेंशन भी हो और वैसी वेराइटीज़ जो हैं किसानों के पास सीड की दस्तियाब करवाई जाएँ। स्वीट कॉर्न की इंट्रोडक्शन है, अच्छी किस्म के पैडी के सीड लोगों को दिए जा रहे हैं, शहद की मक्खियों को बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट है, मशरूम को बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट है, वैसी कोई स्कीम नहीं है कि जिसका फ़ायदा जो है मेरे किसान नहीं ले सकते। हम कोशिश कर रहे हैं कि किसानों की फलाह बहबूदी के लिए 29 से ज़्यादा प्रोजेक्ट जो हैं इस वक्त यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर में चल रहे हैं जिससे भरपूर जो है हमारे किसान जो हैं, मेरी गुजारिश होगी आपके माध्यम के थ्रू कि आप तमाम किसान भाई एग्रीकल्चर या अलाइड सेक्टर के दफ्तरों के नज़दीक जाएं, वहां ऑफिसरों से मिलें और ऑफिसरों से भी मेरी गुजारिश होगी कि किसानों के पास जाएं, इनको समझाएं, ये टेक्नोलॉजी दिखाएं कि अगर किसी जगह पानी की कमी है तो उसको कैसे पूरा करना है, अगर किसी जगह सीड की रिक्वायरमेंट है तो किसान के पास सीड पहुँचना चाहिए, अगर दूसरे इनपुट्स की कमी है तो वो कैसे पहुँचें। तो डिपार्टमेंट और फार्मर जब मिल के काम करेंगे तो हम सारे के सारे लोग खुशहाल होंगे, जब हमारा किसान खुशहाल होगा तो हम सब खुशहाल हैं और वो किसान जो ना बर्फ़ को देखता है, जो ना बारिश को देखता है,
नौजवान तपती हुई धूप को देखता है, वो पूरा दिन अपने खेत के साथ जुझता रहता है और हम लोगों का ये अवलीन फर्ज बनता है। और इसीलिए मैंने ये प्रोग्राम पिछले 3 साल से जब तक मैं इस ओहदे से आया हूँ कि मैं अर्ली मॉर्निंग रीच आउट प्रोग्राम में सुबह घर से 6 बजे निकलता हूँ और 10-10:30 तक किसानों के साथ फील्ड में होता हूँ और किसानों से इंटरेक्ट करता हूँ, इनकी प्रॉब्लम को असेस करता हूँ और जिस चीज़ का हाल जो है वो मौके पर दे देता हूँ। अगर यहाँ कोई इशू रिजॉल्व नहीं होता तो उसको दफ्तर से जाके गवर्नमेंट के साथ टेकअप करना पड़े, उसको भी करता हूँ। यही इस चीज़ का नतीजा है कि आज वादी कश्मीर के अंदर ये जो रेवोल्यूशन आप देख रहे हो ये सब मेरे किसानों की मेहनत है और हम लोग भी थोड़ा थोड़ा इनके साथ खड़ा रहे, हमने भी कोशिश की, लेकिन ये सारे का सारा जो सिला है ये वादी कश्मीर के किसानों को जाता है कि मेरा किसान वादी कश्मीर का दुनिया का नंबर वन किसान है और मुझे फख्र है कि मैं इन किसानों की तर्जमानी करता हूं। इससे बड़े फख्र की बात मेरे लिए शायद कोई नहीं होगी। अत मौकस पेट कर ऐसे एक जमींदार से कात तिमो वोन से महकम के ताउन से छे इस पन्न जमीन असमस मुख्तलिफ फसलन हन काश्त करनस मन कामयाब सपद मई बोच रोजा हरवन बोच करा या जमींदारी से बेच गरी कर चारवें सो एग्रीकल्चर सबस्त रूद तत पे बसो अस गई दोगन आमदनी वाया फ तेज गोडन वन बस दाम बोल सो ब्रो प्रोन दाम बोल आ चैना उस जहलिम अस दिमो पत्मि लटि एस आर फोर वत वस शुक्र अल्लाह ताला कुन ओर कॉइंट 5 क्विंटल्स पे वह कनाल तो अम पुत वो जुरी एस एस टू तिरवु तो अम सी बढ़े अस आमदनी ती तो तिरगोल तक वो डायरेक्टर सोब इस बी के मोजगन यह जमींदारस वन फायद दिए क्राप ते बन मेव ते बन मश त अतन वनकस हतस कनाल जॉइंट शे जॉइंट ओर ए तो बी ब्लॉकस मज हरम ब्लॉक नमुत जमीन तकरीबन हथ कनाल यन तो दुन बोल इन इन पे वापस तो बोल दिन तो यह दुमो यो नो यन एरिय सीड विलेज पत्मी लटि नमो अगि लटि यह दाम बोल तो सीड विलेज खुद फायदा वाले बह पुन मिसाल मे जमीन कनाल पर्स वो मुश्क बदिज मे द्रा तक दून ज्विंटल दान डोड क्विंटल द्रा तक तमुल तुम कर पानी कॉलकुलेशन डाय हथ रोप किलो यह श्रीनगर मे वो मे कौन त्रेन वर्न लोग मे मगर यूज द्रा बराबर क्राप वजह क्या मे कर तक यूज खाद इस्तेमाल सो पे वह सर सू द्रा बराबर डिजिटल मशीन पे नु मे सू बे तूल मे दून ज्विंटल द्रा दान डोड क्विंटल द्रा तक असल छल छक सो मकलो मे कन यन पे मशीनरी आई ना तत पे बसे मे बस नफर कन जन कर हथ कनाल जमीन बे गर बिहत इस ब्रोट दान मजूर दत् पटरान बेर कड़न सो बे ब्रोह दब थ चालू आज हेको सगन पे आप दान चल यह टेक्नोलॉजी ब्रोट ब्रोट पकान बाशवर इस्तेमाल बहुत वन तमाम नौजवान हंद ख बुढ़ो त्रो अस जमीन अस पे वो बह नौजवान कह गव सू कर गव सशरूब कर मशरूब कहान जमींदारी कर बाग कर मगर बेकार मह रूज जमीन मह थी बेकार बेकार मह रूज कह कार कर पोल्ट्री सशा कर तीरन सशा कर साइंस तरीकन पे पकिन तथा हथ पर्सेंट फायदे ही फायदे। चौधरी मोहम्मद इकबालन कोर दारा खरवनस मज कयम करना आमते कस्टम हेयरिंग सेंटर उक्ते मोइना अत कस्टम हेयरिंग सेंटरस पेट छे जरई शोबस मज दरकार जदीद किस्मन हिन जरई आलात मुहैया थावना आमे ताके अत इलाकस मज रोजन वल जमींदार हकन वक्तस पटी मन जरई आलातन हुन इस्तेमाल पन्न खान मज करियत। को डायरेक्टर एग्रीकल्चर थी हरवन मज अ जमींदारस महकम के तरफ सब्सिडी पे दिन आमत हाई टेक पॉली हाउस ते मोइना यह जमींदार मुख्तलिफ कस्म पोश कुल तो पोश निहल तैयार करान अम सुंद वनुन छु जे अमे हाई टेक पॉली हाउस के बदौलत हेके ये वन वक्त ब्रोंठे मुख्तलिफ कस्म पोश निहल तैयार करित तो बाजरस मज कनित बहुस कहान ये फ्लोरिकल्चर सोच मे लग भग पंच वरी अत सबस्त तो मे ऑलरेडी शौक पत बनो मे प्रॉफिट अमु बहुत कहान अत पे कमो मे पत मन वस तथन कहान तो अत पे गो मे कॉल कहान तो वन कह मे अत मजन एग्रीकल्चर महकमन बड़ तावन
مے اوس امیک بڑ امی پالی ہاؤسک بڑ شوق واریہ کال برونہ کریو مے فلوری کلچرس سٹ اوس بہ وابستہ تم اس دیوان کم زیاد مگر یت کن آز یمو مے تعاون دت تت کن دت نہ تمو زان ہت مس بہ بڑ شکر گزار یہند یمو دت مے یت لہذا کرت یمو کر مے ہت مس بڑ تعاون بس بڑ شکر گزار حضرت کر دیتک تو کر پہ کورو تھی اسٹارٹ ہت گو یہ فار ورس مزے کور یمو تو یہ گو اوترے اوترے کمی کال گو ون تیار ون مان ث میان خاطر ون انکمپلیٹ یہ ون کر بہت تیاری جناب یہ ون ات لگ تھوڑا ٹائم مے تو بڑ شکر گزار چھس بہ ات دس یمو مے سبسڈی ات لاگن سات لچھ روپیے ساڑ سات لچھ روپیے تو یمو دت مے شی لچھ روپیے تو یہ بہ یہ مے میان ذہن گمان سی مزے اس تو ات مس بہ یہ بڑ شکر گزار یمو دت مے بڑ تعاون ات مزے حضرت اس یہ ہائی ٹیک پالی ہاؤس تھی لگو کتنا چھو تھی باسان کراپس مز گھے اضافہ ات مز گھر تاز یہ بہ لاگان آلریڈی تر مز اس یوتا ٹیمپریچر روزان کی ات مز گھ فلورنگ یت پوشن تاز یہ نبر پہ پھول پوش ونکس سہ پھلت مگر اس نیران یہ اپریلس مئیس مز اگر حس بہت مجھے ون پن اندازہ ات مز گھس بہت برو ات مز گھ فلورنگ سلی فروریس مز تہ باسان پنہ جائے کہ ڈپارٹمنٹس نش پہ ہر کنسے گھن سکیمن ہند فائدہ تلن بالکل ونکس میں اور مے نش آئے اوتر پہ یت کارس ست وابستہ تم وچان تم دپان بناو یہ قابل کار نو پور پہ آئے یہ آئے پنہ علاقہ پہ تاز تم واتن ون نش تمو وچ گڑ تم بڑ شوق امیک بناو یہ ات موقع پہ ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام ذکر کران وون چیف ایگریکلچر آفیسر سری نگرن ات پروگرامس مجھ کنتر پروجیکٹ دردس نن آم زمیندارن ست پہ پرمت لکھمت بے روزگار نوجوانن مختلف محکمن ہند طرف آیتن تھان آمت سکیمن ہند فائدہ تلن تو روزگارک وسائل پید کریں ایچ اے ڈی پی پروگرام ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہے یہ ہماری ڈیوٹی جموں اینڈ کشمیر میں چلایا گیا اس سال سے ہی اس کے اندر 29 پروجیکٹ جو ہے جس میں سے 17 پروجیکٹ جو ہیں وہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ دیکھ رہا ہے اس میں مشروم کی پروموشن کے لیے ایپی کلچر کی پروموشن کے لیے ایگزاٹک جو ویجیٹیبلس ہیں ہماری ویجیٹیبلس ان کے لیے اور انٹیگریٹڈ فارمنگ سسٹم الٹرنیٹ فارمنگ سسٹم یہ سارے پروگرام جو ہیں اس میں ہیں تو فلوری کلچر میڈیسنل ایرومیٹک پلانٹس اس کا یہ مین مدعا جو ہے کہ جو ہمارے پڑھے لکھے نوجوان جو ہیں جو ایگریکلچر میں کم آنا چاہتے تھے اس میں اس طریقے سے پروگرام چلے ہیں کہ اس میں پوری ایک ہولسٹک ڈیولپمنٹ ہے ہر فیلڈ کو اس میں ٹچ کیا گیا ہے جیسے مشروم کا فیلڈ ہے جیسے ہمارے نوجوان پڑھے لکھے نوجوان ہیں جن کے پاس کھیتی باڑی کرنے کے لیے زمین نہیں ہے یہ ان ڈور ایکٹیویٹی ہے کمرے کے اندر وہ اس کو کر سکتے ہیں تو اس کے لیے ہم شیڈ بنا رہے ہیں کنٹرولڈ کنڈیشن میں مشروم کے کنٹرولڈ کنڈیشن روم دے رہے ہیں جس میں 20 لاکھ کا یونٹ بنتا ہے اور ہم اس میں 8 لاکھ روپیہ سبسڈی ذمہ دار کو دے رہے ہیں جو آپ کا یہ پروگرام ہے اس کو وسعت دینے کے لیے کون کون سے پروگرام مرتب کر رہے ہیں ڈسٹرکٹ سری نگر میں سری نگر ڈسٹرکٹ میں ہم نے ہائی ٹیک پالی ہاؤس 3 بنایا اس بار 3 لوگوں کو اس میں کور کیا جس کی کاسٹ 20 لاکھ سے زیادہ آتی ہے اور ذمہ دار کو اس میں صرف 5% ہی خرچہ آ رہا ہے تو یہ اسی کے ساتھ ساتھ دوسرا جو لو کاسٹ پالی ہاؤس جو 2 لاکھ میں بن رہا ہے اس میں بھی 95% سبسڈی ہے وہ ہم نے اس بار 21 بنائے ہیں اسی پروگرام کے تحت ایسے ہی مشروم شیڈ جو ہیں جی ہم نے 5 مشروم شیڈ بنائے ہیں جس میں ہم نے 1.5 لاکھ روپیہ ایک شیڈ میں سبسڈی دی ہے 3 لاکھ کا بنتا ہے 1.5 لاکھ روپیہ سبسڈی دی ہے مشروم کا کنٹرولڈ کراپنگ کنڈیشن تیار کرنے کے لیے ایک ہم نے قمر واڑی میں ڈسٹرکٹ سری نگر میں بنایا جس میں 20 لاکھ لاگت آئی ہے اور اس میں 8 لاکھ روپیہ اس کو کسان بھائی کو سبسڈی مل رہی ہے تو بہت سارے پروگرام جیسے مدھو مکھیوں کا ہم نے مدھو مکھیوں کی جو پیٹیاں جو ہیں وہ ہم نے کسان بھائیوں کو سبسڈی 80% سبسڈی پہ دی ہیں تو یہ ایک سمگر کرشی وکاس ہے ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ ہر لہجے سے ذمہ دار کو دیکھا جا رہا ہے اس میں ایشورڈ انکم ہو رہی ہے اور اس کا سب سے جو زیادہ فائدہ مجھے جو دیکھتا ہے کہ ہمارے جو نوجوان پڑھے لکھے بچے جو ہیں جو روزگار ڈھونڈتے تھے اور اس کو امپلائمنٹ اپرچونیٹی نہیں تھی اس میں ایشورڈ انکم ہے وہ اس میں آئیں اور یہ آن لائن پورٹل ہے آج کیا پروگرام تھا آپ کس لیے دیکھ گئے تھے یہ ہمارے بردی ڈائریکٹر صاحب ڈیلی روزانہ کھیت میں فیلڈ میں فارمر کے فیلڈ میں نکلتے ہیں اور آفس ٹائم سے پہلے انٹریکشن کرتے ہیں اسی کڑی میں آج ڈائریکٹر صاحب بردی ڈائریکٹر صاحب ہمارے فیلڈ میں جہاں آئے ہیں تو اس میں ہم نے بہت سارے پروگرام جیسے لیونڈر کی کلٹیویشن جون ہاربن میں آئے ہیں
तो श्रीनगर में, और लेवेंडर जो है एक मेडिसिनल एरोमेटिक प्लांट्स के तहत हम यहाँ इस एरिया में लगा रहे हैं, ये भी इस प्रोजेक्ट का एक पार्ट है। तो इसी के साथ साथ जैसे कमर्शियल फ्लोरिकल्चर में आपने देखा हमने एक पॉलीकार्बोनेट का भी स्ट्रक्चर जो है बनाया, तो इसमें जिम्मेदारों को ये है कि जैसे हमारी जमीन कम हो रही है तो एक इनडोर एक्टिविटी में जिसमें इन्वायरमेंट का कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो एग्रीकल्चर की डेवलपमेंट है जो वो डिपेंड करती है इन्वायरमेंट पे भी और इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी, तो इस प्रोग्राम में हम इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप कर रहे हैं और कंट्रोल्ड कंडीशन दे रहे हैं जिससे फार्मर की इनकम जो है वो बहुत ज़्यादा होगी और हमारी आने वाली पीढ़ियाँ जो हैं इसको जरूर, हमारे बच्चे जो हैं जो इससे परहेज करते थे जिम्मेदारी करने के लिए तो वो इसमें आ रहे हैं। 3 साल पहले यहाँ ऑयल सीड्स का नाम भी नहीं था, तो हमारे डायरेक्टर साहब ने एक इनिशिएटिव लिया कि यहाँ पर जैसे यहाँ की लोगों की जो डाइटरी हैबिट्स जो हैं, ज़्यादा लोग नॉन वेज खाते हैं या दूसरा मसालेदार चीज़ें, उसमें तेल बहुत बढ़ता है, तो तेल जो है वो ऑयल जो है वो बाहर से आता था, महंगा आता था और उसकी क्वालिटी पे भी कोई आप इतना यकीन नहीं कर सकते। तो ये लोग खुद लगा रहे हैं, हमने जो 200 हेक्टर एरिया था पहले डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में, अब इसको हमने कोई 1800 हेक्टर के करीब ऑयल सीड सोइंग की है। तो ऑयल सीड्स के आपने देखा फूल खिले हुए हैं, टूरिज्म जो आ रहा है, टूरिस्ट जो आ रहे हैं उनके लिए भी ये अट्रैक्शन का सोर्स बना हुआ है, और तेल की जरूरत के साथ साथ इसमें जो मस्टर्ड केक, और सबसे जो बड़ा फायदा जो लोगों को इसमें है कि जो मधुमक्खियां हमारी जो हैं, मधुमक्खियां हमारी पॉलिनेशन का काम करती हैं, जितनी भी ये हार्टिकल्चर क्रॉप्स हैं मधुमक्खियां होंगी तो इनकी पॉलिनेशन होगी और इनकी प्रोडक्शन जो है 25-30% जो है वो वैसे ही बढ़ जाएगी। इसके साथ मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूं कि जैसे आप हमने आपको फार्म मशीनरी बैंक या कस्टम हायरिंग सेंटर्स दे रहे हैं, तो इसमें मशीनरी से क्या होता है कि जो हम ऑपरेशन करते हैं एग्रीकल्चर से, इनमें टाइमलीनेस आती है और कास्ट ऑफ कल्टीवेशन रिड्यूस हो जाती है, तो लोगों का बहुत अच्छा रिस्पांस है। तो मेरी फिर भी इन लोगों से गुजारिश रहेगी हर किसान भाई से कि जो भी इसका फायदा ले रहा है वो दूसरे किसान भाइयों को भी बताए, और आम जिम्मेदार के लिए मेरा यही मैसेज रहेगा कि वो बढ़ चढ़ के जितने भी हम कैंप करते हैं अवेयरनेस लोगों को देते हैं वो हमारे साथ आए, वो अगर हमारे साथ 1 कदम चलते हैं हम उनके साथ 10 कदम चलेंगे, और हर किसान भाई को हम चाहते हैं कि हर किसान भाई का चेहरा जो है वो इससे खिलता रहे। ضرورت یم کتھن ز زمیندارن پز اگریکلچر محکمہ سے تال میل تھاون تو مختلف پروگرامن من شرکت کرین تو سکیمن ہن فائدہ تلیت پنن اقتصادی حالت بہتر بناوین۔ یس کر گنگل سوئی کر گرا یس کر گنگل سوئی کر گرا